मैंने सोचा पता नहीं ये कहाँ से ले आया, मुझे पता था भाई तो सब लोग ठीक होंगे। तो आज की वीडियो की शुरुआत हो रही है फिर से फ्री फायर से। तो जैसे कि आपको पता है गाइस, पिछली बार हमने नॉन रैंक किया था, तो इस बार कर फिर हम शॉर्ट गन यूज़ करनी है लॉन वुल्फ में। गाइस सिर्फ शॉर्ट गन यूज़ करनी है, मतलब जैसे कि डबल बैरल होगी, जो नई वाली शॉर्ट गन आई है वो वाली होगी, और भी बहुत शॉर्ट गन है वही यूज़ करनी है लॉन्ग रेंज की, जहाँ यूएमपी MP5 जहाँ वुड पैकर जहाँ AWM कोई भी गन ऐसी यूज़ नहीं करनी है। तो चलते हैं गाइस, देखते हैं ये वाला प्रैंक हमारा पूरा होता है चैलेंज या नहीं होता है। ठीक है चलते हैं भाई, स्टार्ट कर दो। स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस आप लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करते, जाके लाइक एंड कमेंट करो गाइस। शॉर्ट गन गई थी यही लेंगे अभी, और डबल बैरल भी है, ये वाली शॉर्ट गन भी है चार्जिंग वाली। बस ये तीन ही है शॉर्ट गन। चलो 2 राउंड इससे निकल जाएंगे, और वो भी शॉर्ट गन ले तो, नहीं तो वैसे मुझे मुक्के से ही फाइट करनी पड़ेगी। तो भाई आजा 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 सामने आजा, सामने यहाँ से आएगा। गाइस मुझे इस गन का डैमेज बहुत सही लगता है, सबसे बड़ी बात है इस गन का डैमेज। कहाँ गया भाई, कहाँ चलेगा तुम? डैमेज इसका गन का बहुत ज़्यादा है भाई। कहाँ जा रहा है भाई, ये सुपर है मेरे से। आजा भाई आजा, आ गया। आजा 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 आजा। तो भाई 1 टैप के लिए कमेंट करो, और जल्दी जल्दी अपने भाई के 1K करवाओ भाई। तो गाइस अभी यार एक छुप के आ रहा है, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है इस पे। यहाँ से आ जाएगा चढ़ के। कहाँ गया, आजा। कहाँ गया यार, कहाँ से गोली चला रहा है? मुंह के सामने आ भाई। आजा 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 आजा। तो वैसे आगे आप कमेंट करके बताओ हमको कौन से प्रैंक करने चाहिए या नहीं। मोट वाला खुल गया। आजा यार, क्या ड्रामे कर रहा है भाई ये ले भाई, क्या आदमी है, नूबड़ा आदमी था बहुत ज़्यादा। BR रैंक का भी सीज़न आया हुआ है, 1 तारीख का ही आया हुआ है। CS का तो अभी हम मास्टर ही हैं। मास्टर के कितने 55 स्टार है मेरे शायद से। ठीक है वुड पैकर नहीं चलानी है, यूजी भी नहीं, ये यूजी भी नहीं चलानी है। अब भाई छुप छुप के जाना पड़ेगा। ओ तो आगे ऐसा ही है, मुक्के से मार दिया इसको तुमने। कहीं बैक तो नहीं कर दी गेम इसने, मुझे तो लगता कि ये फेंको वुड पैकर बार फेंको भाई, वुड पैकर बार फेंको, यूजी भी फेंक देते हैं। मुझे लग रहा है ये नहीं मेरे साथ नो इंटरनेट पर रैंक कर रहा हो। कैसी लगती है वीडियो कमेंट करके जरूर बताना, और लाइक करो जल्दी लाइक। इसमें चैलेंज में मज़ा नहीं आ रहा मुझे। ये मैग्नेशन भी तो थी शॉर्ट रेंज में, है ना? मैग्नेशन भी पड़ी है शॉर्ट रेंज में, बहुत गंदे हैं भाई। एक दिन मैं आपको बात बताता हूँ, आ गया ये एक दिन की आपको मैं बात बताता हूँ आपको, ठीक है?
आ जा भाई। तो ऐसे एक दिन की आपको बात बताता हूँ गाइस। VR खेल रहा था मैं रैंडम प्लेयर के साथ। गाइस वो इतना नूबड़ा था गाइस, मैं आपको बताऊंगा अगली नेक्स्ट वीडियो क्या पता उसी पे बनाऊंगा, उसी के साथ कस्टम करना है। इसका खुद ग्रुप में घुसा हुआ है भाई, बोलता कस्टम बना। गाइस ग्रुप में से कैसे बनाना था ना आ रहा था गाइस वो। ठीक है, चैलेंज पूरा हुआ तो नहीं, एक और मैच हमको खेलना चाहिए। ठीक है, चलो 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 VR खेल रहे हैं। फ्री फायर। ओहो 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 ओ ओ ऐसे AWM ले ली, अब क्या करें क्या करें क्या करें। हम यूज़ ही नहीं करेंगे, पीछे रख लेते हैं। पर हम गाइस ज़्यादा तो यूज़ नहीं कर सकते, वो लॉन्ग रेंज की है। अब मुक्के से ही मारना पड़ेगा इसको। भाई कहाँ है? नहीं मारना भाई, मुझे मारने दे। कहाँ गया? आजा आजा आजा। इसका भी तो लेगा शॉटगन, ऐसे कैसे चलेगा? ऐसे कैसे चलेगा भाई? मैडी मारने दे। ओ ओ ओ ओ चलो भाई, मुक्के से ही मार दिया ओए भाई। फिर पावर है भाई मुक्के में भी मेरे। क्या नोबड़ा आदमी है। ठीक ठाक ही प्लेयर आया हुआ है, पर AWM हमने भाई निकल जा बाहर। AWM नहीं लेनी है, नहीं लेना है हमने AWM। आजा भाई नीचे आजा, नीचे आ भाई, नीचे आ AWM क्या चला रहा है? नीचे आ मुक्के से लड़ मुक्के से। हाँ कहीं से फटका नहीं देते AWM का। मैं ये तो फेंक ही सकता हूँ। ले बजा आपने दो के। आज बजी। ओ भाई हेडशॉट ओपी बोलते मुक्के से गाइस, हेडशॉट मार दिया उसको, ओपी बोलते। अब तो शॉटगन लेनी ही पड़ेगी। ऐसे मुझे नई वाली शॉटगन ना BR रैंक में भी बहुत ज़्यादा मज़ा आता है चलाने का। ठीक है, ये भी तो हम यूज़ कर ही सकते हैं ना, ये तो फेंक ही सकते हैं भाई। मुझे बहुत मज़ा आया पेट के। ओ भाई आ गया तू, अब आजा गन के साथ। ओ भाई बहुत ज़्यादा फटका दे दिया इसने मेरे को। कहीं वो नहीं फेंक दे, मैं फेंक देता हूँ। ये ले, अब खा 2-3 के डैमेज। अब यहाँ से आएगा नहीं, साला लोड ही नहीं हुआ, एक गोली तक नहीं बची, एक गोली तक नहीं छुई उसको। भाई आजा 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 सामने आजा। कहाँ से आ रहा? सामने आ। इसको भी 100 का डैमेज तो मैडी मारेगा। वो भी 100 का दिया। चल भाई 139। मतलब इसको 0 से हरा दूंगा मैं। अब आगे जाके क्या पता ये शॉटगन ले या नहीं ले। ठीक है, साउंड थोड़ी कम कर लें, नहीं जाने दो यार। ठीक है गाइस, हेडशॉट क्यों नहीं लगा?
मार दिया। ओ ओ ओ ओ ओ ओ भाई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब तो ले जाओ शॉटगन। ओ भाई अपनी मौत को खुद बुलावा दे रहा है ये तो। आजा आजा आजा, अब तो आजा। चलो भाई, अब देखो इसको जो कटप्पा चढ़ता है ना। ये लो भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आजा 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 आजा। ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया रे। तो गाइस जल्दी से जल्दी 1K करवाओ मेरे, ठीक है। आपका भाई भी कोई आईडी लाए नहीं, कोई 72 लेवल की है ना, और गिव भी करेगा आपको भाई। अब कहाँ बैठ गए जाके? ये ले, ये ले। ओ भाई कहाँ भाग रहा है, इतना डर रहा क्यों है? हम भी रैंडम प्लेयर हैं। ओ आजा। ओ भाई हेडशॉट बोलती, ओपी बोल तो इसने तो मुझे मार दिया। कोई बात नहीं, एक राउंड 2 राउंड ही दिए हैं, बहुत सारे राउंड दे दिए। अब तो मुझे लेनी है, अगर मैग्नेशन ही लेंगे शॉर्ट रेंज में नहीं भाई। एक ये ले लेते हैं, एक ये ले लेते हैं। शॉर्ट रेंज में 2 ही है, दोनों यूज करते हैं। मुझे ये भी सही लगती है, 3 गोली का मजती बंदे को खत्म टाटा। और जब इसका 1 टैप लगता ना, खत्म। ओ भाई आजा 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 आजा। ओ भाई ये कहाँ से ले आया? अच्छा मैं ये भी यूज कर सकते हैं, पर यार मुझे नहीं करना है। ओ भाई मुझे नहीं करना है, मुझे शॉर्ट रेंज में ही यूज करना है। 44 का डैमेज चढ़ा है इसको। मैंने सोचा पता नहीं ये कहाँ से ले आया, मुझे पता था भाई पर भूल गया। गाइस कैसा लगा हमारा चैलेंज, तो जाके लाइक एंड सब्सक्राइबर क्या बोल रहा हूँ भाई, सब्सक्राइब जरूर करो जाके, और कमेंट जरूर करके जाना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए बाय बाय बाय। ਬਾਰਡਰ ਏਰੀਏ 'ਚ ਫਿਰਦੀ ਡਿਫੈਂਡਰ ਤੇ ਸਨਰੂਫ ਲੱਥੇ ਪੈਕਟ ਹੋ ਟਾਂਗ ਚੱਲਦੀ ਛਡਾਉਣੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇ ਰੱਖ ਰੱਖ ਦੀ।